सोने की चिड़िया कहे जाने वाले भारत देश के बारे में जितना कहा जाए उतना कम ही है। विविधता में एकता रखने वाले भारत देश के बारे में बहुत कम लोग ही जानते होंगे। जैसे कि भारतीय संविधान विश्व का सबसे लंबा हस्तलिखित संविधान है। इसमें कुल 448 आर्टिकल हैं, जिसे पूरा पढ़ने में एक दिन से भी ज़्यादा का समय लग जाता है। विश्व का सबसे बड़ा मेला भारत देश में लगता है, जो 12 साल में एक बार लगता है। आपको बता दें कि मेले में स्नान करने वाले श्रद्धालुओं की संख्या इतनी ज़्यादा होती है कि उन्हें अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है। आप में से बहुत ही कम लोगों को पता होगा कि दुनिया भर में प्रसिद्ध खेल शतरंज की खोज भारत में हुई थी।